Hello everyone, this class is presented to you by Didmi IAS. In this class, we will be covering Modern India by Bipin Chandra, Class 12, NCERT, Chapter 1. So first of all, let's have a look at the index of this book. And in total, there are 15 chapters, and today we will be starting off with Chapter 1, The Decline of the Mughal Empire. सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो मॉडर्न हिस्ट्री है या फिर हमारा जो मॉडर्न पीरियड है वो स्टार्ट कहाँ से होता है. सो दिस मॉडर्न पीरियड और मॉडर्न हिस्ट्री इट स्टार्ट्स फ्रॉम 18th सेंचुरी. जो 18th सेंचुरी का पीरियड है वहाँ से हम कहते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री को हम मानते हैं कि वहाँ से वो पीरियड जो है वो स्टार्ट होता है. अब ये जो मिडिवल हिस्ट्री है राइट तो वो एंड कहाँ से होती है. इट बेसिकली जो मुगल एम्पायर है जिसने पूरे मिडिवल पीरियड को बहुत ज़्यादा डोमिनेट किया टुवर्ड्स द एंड एंड इन द बिगिनिंग ऑफ द 18th सेंचुरी दैट मुगल एम्पायर दी मुगल एम्पायर इट स्टार्टेड टू हैव अ डाउनफॉल. दी अपकमिंग किंग्स दे वर नॉट दैट इंटरेस्टेड एंड ऑल्सो दे वर नॉट दैट स्ट्रॉन्ग एंड ऑल्सो देर वर वेरियस रीजन्स ड्यू टू विच द मुगल एम्पायर इट वॉज It had started to suffer from downfall. तो वहाँ से क्या होता है कि हमारा ये जो modern period है वो start होता है. तो basically in this chapter we will be covering the decline of the Mughal Empire. What were the reasons that led to this decline? ऐसा क्या हो गया कि जो Mughal Empire जिसने medieval period को rule किया जिसने इतना ज़्यादा it had a lot of impacts. So what happened all of a sudden that Mughal period jisme itne zyada strong emperors the right so what happened all of a sudden that this Mughal empire it started to have a downfall so all the causes of this downfall will be covered in this chapter so introduction the great Mughal empire declined and disintegrated during the first half of the 18th century the Mughal emperors lost their power and glory and their empire shrank to a few square miles around Delhi so all this started happening in the first half of the 18th century in the end in 1803 Delhi itself was occupied by the British army and the proud Mughal emperor was reduced used to the status of a mere prisoner of a foreign power so we all know that when this Mughal empire it started to decline there were various you know civil wars going on between all the successors and in the end it was the East India Company or the British power जिसने जो है फिर पूरी जो सीट थी जिसने पूरी जो इंडिया के ऊपर हमारे एक तरह से कब्जा कर लिया था एंड देन द एंटायर मॉडर्न पीरियड टिल वी गॉट इंडिपेंडेंस इट वाज रूल्ड बाय द ब्रिटिश पावर सो अ स्टडी ऑफ द प्रोसेस ऑफ द डिक्लाइन ऑफ दिस ग्रेट एम्पायर रिवील्स सम ऑफ द डिफेक्ट्स एंड वीकनेसेस ऑफ इंडियाज मिडिवल सोशल इकोनॉमिक एंड पोलिटिकल स्ट्रक्चर विच वर रिस्पॉन्सिबल फॉर द इवेंचुअल सब्जुगेशन ऑफ द कंट्री बाय द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी तो जब हम ये डिक्लाइन पढ़ते हैं कि रीजंस क्या थे विच लेड टू द डिक्लाइन ऑफ द ग्रेट मुगल एम्पायर तो उससे हमें ये पता चलता है जब हम वो रीजंस देखेंगे वो कॉजेस देखेंगे जिसकी वजह से डिक्लाइन हुआ तो वो देखते टाइम हमें पता चलेगा कि हमारा जो मिडिवल पीरियड था उसमें बहुत ज़्यादा वीकनेसेस थी बहुत ज़्यादा सोशल इकोनॉमिक एंड पोलिटिकल स्ट्रक्चर के अंदर बहुत ज़्यादा डिफेक्ट्स थे वीकनेसेस थी So while we study this, we will go through various weaknesses of the medieval period. So fall of the Mughals. First of all, we will look at the chronology that after Aurangzeb, which kings they, Aurangzeb ke baad kaun the jo raja aaye. So after Aurangzeb, he was there till 1707. And after Aurangzeb, the throne, it was occupied by Bahadur Shah. Who was the son of Aurangzeb? He was there from 1707 to 1717. And then came Jahandar Shah, who was the son of Bahadur Shah. And then we had Farukh Siyar, who was the nephew of Jahandar Shah.
Next, Rafiuddawla and Rafiuddarajat. But these both, they came to the throne, and then they, because a lot of civil wars, there were so many wars of succession going on, that both of these, they died immediately when they came to the throne. Next came Muhammad Shah, who was the grandson of Bahadur Shah. Next came Ahmad Shah Bahadur, who was the son of Muhammad Shah. And then Alamgir II, second son of Jahandar Shah. And then Shah Jahan III, who was the grandson of Aurangzeb. And Shah Alam II, who was the son of Alamgir II. तो ये सब थे जो औरंगजेब के बाद जिन्होंने थ्रोन को टाइम टू टाइम ऑक्यूपाई किया. नाउ वी विल बी कवरिंग कि जब ये लोग, जब बहादुर शाह थे, उनकी क्या पॉलिसीज थी, वेदर ही वॉज अ स्ट्रॉन्ग किंग और अ वीक किंग, उनके राजपूत के साथ क्या रिलेशनशिप्स थे, मराठास के साथ, क्योंकि मुगल्स के अलावा उस टाइम पे बाकी पार्ट्स भी थी, राइट, देर वर मराठास, देवर राजपूत, तो उनके साथ इनकी क्या पॉलिसीज थी, वेदर देवर हैविंग अ पॉजिटिव रिलेशनशिप विद देम और अ नेगेटिव रिलेशनशिप. सो ये जो सारे लोग हैं, इनकी हम एक एक करके, इनकी जो पॉलिसीज हैं, इनके बारे में हम लोग जानेंगे. So first of all, okay, so this is the map which is showing the fall of the Mughal Empire. So in the first map, the orange part, this is India in 1707. So jab Aurangzeb, he had disappeared, right? Oh, sorry, he died. So in that period, us time pe, ye jo sara orange part hai, this was the area that was occupied by the Mughal Empire. So it is almost like pura map hi Mughal Empire ne occupy kiya hua hai. And then in the other side, in the second map, there is India in 1760. So Mughal Empire, it has been, you know, bahut zyada shrink ho chuka hai towards the northern part. And then there is Maratha kingdom and then other kingdoms. So ye dekho, itna zyada decline hua ki jahan unhone pura map occupy kiya hua है, after some years in the 1760, ये जो पूरा एरिया है वो बहुत ज्यादा लेवल से श्रिंक हो चुका है. यहाँ पे पूरा मैप ऑक्यूपाइड है, एंड देन इतना सा एरिया था जो मुगल एम्पायर के पास रह गया था इन दी 1760. So now first Bahadur Shah, 1707 to 1712. On Aurangzeb's death, his three sons fought among themselves for the throne. The 65 years old Bahadur Shah emerged victorious. He was a learned, dignified and able man. He followed a policy of compromise and conciliation, and there was evidence of the reversal of some of the narrow-minded policies and measures adopted by the Aurangzeb. So, hum sabko pata hai ki Aurangzeb ki kuch policies thi, jaise ki jizya wagaira, ya fir he was a, you know, religious orthodox. He bahut zyada orthodox policies thi unki. तो वो जो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट पॉलिसीज थी, दे वर यू नो ऑल्टर्ड बाय बहादुर शाह, बिकॉज ही वॉज अ वाइज मैन, ही वॉज अ लर्नड, डिग्निफाइड एंड एबल मैन. सो मोस्ट ऑफ दोज स्ट्रिक्ट पॉलिसीज एंड नैरो माइंडेड पॉलिसीज ऑफ औरंगजेब, दे वर ऑल्टर्ड बाय बहादुर शाह. एंड प्लस ही अडॉप्टेड अ पॉलिसी ऑफ कॉम्प्रोमाइज. वो ये नहीं करते थे दैट यू नो एकदम से वॉर स्टार्ट कर दिया. ही थॉट ऑफ कॉम्प्रोमाइज एंड कंसिलिएशन बिकॉज ही अंडरस्टूड that agar compromise nahi hua, then there will be a lot of loss. So he adopted this policy of compromise and conciliation. In the beginning, he made an attempt to gain a greater control over the Rajput states of Amber and Marwad. He also made an attempt to garrison the cities of Amber and Jodhpur, but he soon arrived at settlement. So jaise ki humne dekha, he followed a policy of compromise. So in the starting, he tried to gain control over these Rajput states, but then he adopted this policy of compromise and conciliation. His policy towards the Maratha Sardars was that of a half-hearted conciliation. While he granted them the Sardeshmukhi of the Deccan, he failed to grant them the Chauth and thus satisfy them fully. So, ye jo Sardeshmukhi aur Chauth hai, ye kuch taxes hote the jo state lagata tha.
बेसिकली सर देशमुख, आई गेस इट वॉज 1/4 एंड चौथ वॉज 25%। तो ये वो आप देख लेना, बट ये दोनों टैक्सेस थे, दीज वर बोथ स्टेट टैक्सेस। तो जो मराठास की तरफ बहादुर शाह की पॉलिसीज थी वो बीच बीच की थी। उसने ये जो टैक्सेस थे, ये जो मराठास को मिलते थे ये टैक्सेस, उसमें उन्होंने सिर्फ सर देशमुखी अलाउ किया था, और जो चौथ था ही फेल्ड टू गिव देम, ही फेल्ड टू ग्रांट देम दिस टैक्स। ही ऑल्सो डिड नॉट रिकग्नाइज शाहू एज द राइटफुल मराठा किंग। ही मेड पीस विद गुरु गोबिंद सिंह, बट आफ्टर द डेथ ऑफ द गुरु, व्हेन सिक्स वंस अगेन रेज्ड अ बैनर ऑफ रिवोल्ट अंडर द लीडरशिप ऑफ बंदा बहादुर, द एम्परर डिसाइडेड टू टेक स्ट्रॉन्ग मेजर्स अगेंस्ट द सिक्स। सो दिस वॉज हिज पॉलिसी विद द सिक्स। ही सक्सीडेड इन कैप्चरिंग लोहगढ़, अ फोर्ट बिल्ट बाई गुरु गोबिंद सिंह, बट इन 1712 द सिक्स मैनेज्ड टू रिकवर इट बैक। तो लोहगढ़ फोर्ट जो कि गुरु गोबिंद सिंह जी ने बनाया था, वो एक बार के लिए तो बहादुर शाह ही कैप्चर्ड इट, बट देन अगेन द सिक्स दे मैनेज्ड टू रिकवर इट बैक। बहादुर शाह कंसिलिएटेड छत्रसल द बुंदेला चीफ हु रिमेंड अ लॉयल फ्यूडेटरी, एंड द जाट चीफ चूरमन हु जॉइंड हिम इन द कैंपेन अगेंस्ट बंदा बहादुर। There was further deterioration in the field of financial administration in Bahadur Shah's reign. So financial जो status था वो बहुत ही ज़्यादा weak था. The position of state finances worsened as a result of his reckless grants of jagirs and promotions. तो जागीर basically क्या होता था, एक land grant होती थी. तो ये जो बहादुर शाह था वो recklessly he was giving away jagirs, and because of his these policies ये जो फाइनेंशियल स्टेटस था वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका था। अनफॉर्चुनेटली हिज डेथ इन 1712 प्लंज्ड द एम्पायर वंस अगेन इनटू अ सिविल वॉर। तो ये जो बहादुर शाह थे, ही वॉज देयर फ्रॉम 1707 टू 1712। मराठास की तरफ उसकी जो पॉलिसीज थी वो हाफ हार्टेड कंसिलिएशन टाइप थी। सर देशमुख उन्होंने ग्रांट किया, बट चौथ उन्होंने ग्रांट नहीं किया। Initially he was a little bit of negative, but then he made peace with them. Sikhs के साथ उनका relationship ज़्यादा अच्छे नहीं थे, गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ he had good relations, but after the death of the guru, when Sikhs they emerged under the leadership of Banda Bahadur, he again started opposing the Sikhs, and also with the Chhatrasal chief he had good relationship, but जो financial status था state का वो बहुत ही ज्यादा वीक था ड्यूरिंग द टाइम्स ऑफ बहादुर शाह। नेक्स्ट इज जहानदार शाह। ही वॉज देयर फ्रॉम 1712 टू 1713। वाइल प्रीवियसली द कॉन्टेस्ट फॉर पार हैड बिन बिटवीन रॉयल प्रिंसेस एंड द नोबल्स हैड मेयरली एडेड द एस्पिरेंट्स टू द थ्रोन, नाउ एम्बिशियस नोबल्स बिकेम डायरेक्ट कंटेंडर्स फॉर पार एंड यूज्ड प्रिंसेस एज मेयर पॉन्स टू कैप्चर द सीट्स ऑफ अथॉरिटी। तो अब हुआ ये, क्योंकि जो जो नोबल्स थे, राइट, नोबल्स क्या होते थे, जो रूलिंग क्लास के नीचे वाली जो क्लास होती थी, काफ़ी ज़्यादा प्रिविलेज्ड क्लास होती थी, तो उनको हम नोबिलिटी क्लास बोलते थे। तो ये जो लोग थे ये वैसे तो एड करते थे राजा वगैरह को, यू नो, गद्दी वगैरह ऑक्यूपाई करने के लिए, बट शुरू बाद में क्या होने लग गया कि इनको पता लग गया कि ये जो राजा है ये इतने ज़्यादा अब स्ट्रॉन्ग रहे नहीं, इनसे ज़्यादा संभल नहीं पा रहा है। तो जो नोबल्स थे उन्होंने खुद कंटेंड करना शुरू कर दिया, उन्होंने खुद खुद को ये आगे रखना शुरू कर दिया कि नो वी विल ऑक्यूपाई द सीट। तो अब जो वॉर्स थे ऑफ सक्सेशन, पहले तो सिर्फ देवर बिटवीन द रॉयल प्रिंसेस, बट अब जो नोबल्स थे वो खुद भी इस चीज़ में आ गए थे, दे ऑल्सो वॉन्टेड टू ऑक्यूपाई द थ्रोन। तो अब ये स्टेटस जो था थोड़ा बदल गया था, जो एम्बिशियस नोबल्स थे वो डायरेक्ट कंटेंडर्स बन गए थे फॉर पार एंड यूज्ड प्रिंसेस एज मेयर पॉन्स टू कैप्चर द सीट्स ऑफ अथॉरिटी, जैसे कि जहानदार शाह के केस में था। इनके टाइम पे एक बहुत ज्यादा पावरफुल नोबेल था, वो थे जुल्फिकर खान। उन्होंने जहानदार शाह को हेल्प किया इन ऑक्यूपाइंग द थ्रोन। अब क्योंकि जहानदार शाह जो था ही वॉज अ वेरी वीक प्रिंस एंड ही वॉज टोटली डिवोटेड टू प्लेजर, तो जो एक्चुअल एडमिनिस्ट्रेशन थी वो किसके पास थी, जुल्फिकर खान के पास। During Jahandar Shah's reign, the administration was virtually in the hands of the extremely capable and energetic Zulfikar Khan, who had become the wazir. तो ऐसे जो nobles थे वो
एक वीक प्रिंस की हेल्प करके उनको राजा बना देते थे। और फिर वो क्या करते थे, जो एक्चुअल एडमिनिस्ट्रेशन, जो जो रियल पावर एक्सरसाइज करनी होती थी, वो लोग अपने हाथ में ले लेते थे। जुल्फिकर खान बिलीव्ड दैट इट वाज नेसेसरी टू एस्टैब्लिश फ्रेंडली रिलेशंस विद द राजपूत राजाज एंड द मराठा सरदार्स। तो अब इनकी जो पॉलिसी थी वो भी एक फ्रेंडली टाइप पॉलिसी थी। तो बेसिकली औरंगजेब के टाइम तक औरंगजेब की पॉलिसी तो बहुत ज्यादा, यू नो, इट वाज नॉट अ फ्रेंडली काइंड ऑफ रिलेशनशिप। ही डिड नॉट हैव फ्रेंडली रिलेशनशिप्स विद दी अदर स्टेट। बट उनके बाद के जो भी राजा आए, उनकी जो पॉलिसीज थी वो बेसिकली ओपोजिट थी औरंगजेब की पॉलिसीज से। तो सिमिलरली जुल्फिकर खान की भी जो पॉलिसी थी, ही अडॉप्टेड फ्रेंडली रिलेशंस विद द राजपूत राजाज एंड द मराठा सरदार्स। दी हेटेड जजिया वॉज अबॉलिश्ड। तो जजिया जो कि एक नॉन मुस्लिम्स के ऊपर टैक्स लगाया जाता था, जो कि बहुत ज्यादा प्रिवेलेंट था इन द टाइम्स ऑफ औरंगजेब, इट वॉज अबॉलिश्ड बाय जुल्फिकर खान। सो द हेटेड जजिया वॉज अबॉलिश्ड। जय सिंह ऑफ अम्बेर वॉज गिवन द टाइटल ऑफ मिर्जा राजा सवाई एंड अपॉइंटेड गवर्नर ऑफ मालवा। अजीत सिंह ऑफ मारवाड़ वॉज अवॉर्डेड द टाइटल ऑफ महाराजा एंड अपॉइंटेड गवर्नर ऑफ गुजरात। तो क्योंकि इनके जो फ्रेंडली रिलेशन्स थे राजपूत राजाज के साथ, सो ही गेव वेरियस टाइटल्स टू वेरियस राजपूत किंग्स। द मराठा रूलर वॉज ग्रांटेड द चौथ एंड द सरदेशमुखी। पहले सिर्फ सरदेशमुखी था, बट जुल्फिकर खान ने दोनों टैक्सेस मराठा रूलर्स को ग्रांट कर दिए थे। जुल्फिकर खान आल्सो कंसिलिएटेड चूरमन चाट एंड छत्रसल बुंदेला। ओनली टूवर्ड्स बंदा एंड द सिक्स ही कंटिन्यूड द ओल्ड पॉलिसी ऑफ सप्रेशन। तो सिक्स के साथ अभी भी सेम पॉलिसी चल रही थी, विच वॉज द पॉलिसी ऑफ सप्रेशन। जुल्फिकर खान मेड एन अटेम्प्ट टू इम्प्रूव द फाइनेंसिस ऑफ द एम्पायर बाई चेकिंग द रेकलेस ग्रोथ ऑफ जागीर्स एंड ऑफिसेस। तो जैसे कि हमने देखा कि बहादुर शाह के टाइम पे क्या था, जो स्टेट का फाइनेंशियल स्टेटस था वो बहुत ज्यादा खराब हो रहा था, इट वॉज वीकनिंग डे बाई डे। तो जुल्फिकर खान ने बहुत ज्यादा अटेम्प्ट किए इन दिस डायरेक्शन ऑफ इंप्रूविंग द फाइनेंसेस ऑफ द स्टेट। एंड इविल टेंडेंसी इनकरेज्ड बाय हिम वाज दैट ऑफ इजरा और रेवेन्यू फार्मिंग। तो इनकी एक जो इविल टेंडेंसी, एक जो नेगेटिव चीज थी, वो थी रेवेन्यू फार्मिंग, या फिर जिसको हम इजरा भी कहते हैं। इसमें क्या होता था कि एक कुछ रेवेन्यू फार्मर्स, जिसको एक थर्ड पार्टी भी बोला जाता है, जो कुछ फार्मर्स होते थे जो खुद फार्मिंग नहीं कर सकते थे ड्यू टू, यू नो, लैक ऑफ रिसोर्सेज और ड्यू टू क्लाइमेट, यू नो, क्लाइमेट चेंजेस एंड स्टफ। तो ये जो थर्ड पार्टी काइंड ऑफ थे, जो रेवेन्यू फार्मर्स थे, वो फार्मिंग करते थे और वो जो फार्मर्स से कुछ जो फिक्स्ड टैक्स वगैरह वो लोग लेते थे। और ये जो रेवेन्यू फार्मर्स थे, ये गवर्नमेंट को एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी वो लोग देते थे, राइट? तो द मिडल मैन गवर्नमेंट बिगेन टू कॉन्ट्रैक्ट विद रेवेन्यू फार्मर्स। तो गवर्नमेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो इन रेवेन्यू फार्मर्स के साथ होता था। ये रेवेन्यू फार्मर्स गवर्नमेंट को एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी देते थे। तो बेसिकली गवर्नमेंट की जो बेसिकली फाइनेंशियल जो फाइनेंसेस गवर्नमेंट को आने हैं वो तो फिक्स हो गए ना, क्योंकि उनका तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया इनके साथ। तो जो बर्डन था वो किसके ऊपर आ गया, जो पीजेंट थे उनके पास बर्डन आ गया था। इसीलिए इस टाइम पे जो पीजेंट्स का ऑपरेशन था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, क्योंकि गवर्नमेंट का अब पीजेंट्स के साथ कुछ लेना देना नहीं था। रेवेन्यू फार्मर्स वर डीलिंग विद द पीजेंट्स। सो इंस्टेड ऑफ कलेक्टिंग लैंड रेवेन्यू एट अ फिक्स्ड रेट एज अंडर टोडरमल्स लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट, द गवर्नमेंट बिगेन टू कॉन्ट्रैक्ट विद रेवेन्यू फार्मर्स। उनका कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ होता था, रेवेन्यू फार्मर्स एंड मिडल मैन, टू पे द गवर्नमेंट अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी वाइल दे वर लेफ्ट फ्री टू कलेक्ट वॉट एवर दे कुड फ्रॉम द पीजेंट्स। तो अब सारी पावर उनके पास थी, तो इसीलिए वो लोग क्या करते थे, पीजेंट्स को बहुत ज्यादा ऑप्रेस करते थे। दिस लेड टू इंक्रीज ऑपरेशन ऑफ द पीजेंट्स। जहांदार शाह रीन केम टू एन अर्ली एंड इन 1713 व्हेन ही वाज डिफीटेड एट आगरा बाय फारूक सियार हिज नेफ्यू।
Next is Farooq Siyar from 1713 to 1719. Farooq Siyar owed his victory to the Sayyid brothers Abdullah Khan and Hussein Ali Khan Baraha, who were therefore given the offices of Wazir and Mir Bakshi respectively. तो जैसे कि हमने देखा कि अब जो ये जो यू नो पावर थी वो ज़्यादा नोबल्स जो थे वो डायरेक्ट कंटेंडर्स बन गए थे. उनके मन के अंदर भी लालच आ गया था कि हम भी तो थ्रोन को ऑक्यूपाई कर सकते हैं, या फिर हम भी तो एक वीक प्रिंस के साथ हम लोग ज्यादा इफेक्टिवली जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने हाथ में लेके आ सकते हैं. तो जैसे प्रीवियसली देयर वाज जुल्फिकर खान, वैसे ही फारूक सियार के टाइम पे देयर वर सैयद ब्रदर्स, जिनको हम हिस्ट्री में किंग मेकर्स भी बोलते हैं, क्योंकि इन्होंने दे वर रियली यू नो दे प्लेड वेरी स्मार्ट. बहुत ज़्यादा जो लोग थे इन्होंने उनको किंग बनाया. सो फारूक सियार ओन्ड हिज विक्ट्री टू द सैयद ब्रदर्स. कौन कौन थे ये सैयद ब्रदर्स? अब्दुल्ला खान एंड हुसैन अली खान बराहा, हु वर देयर फॉर गिवन द ऑफिसेज ऑफ वजीर एंड मीर बख्शी रिस्पेक्टिवली. द ट्रू ब्रदर्स सून एक्वायर्ड अ डोमिनेंट कंट्रोल ओवर द अफेयर्स ऑफ द स्टेट. फारूक सियार लैक्ड द कैपेसिटी टू रूल. ही वॉज अ cowardly, cruel, undependable and faithless. तो ऐसे ही कुछ राजा की वो हेल्प कर देते थे किंग बनने में, और फिर जो रियल पावर थी वो ये लोग खुद एक्सरसाइज करते थे. In the end, in 1719, the Sayyid brothers deposed him and killed him. तो Sayyid brothers को realize हो गया था कि ये बहुत ही एक you know he was faithless. तो इसलिए इन्होंने क्या किया? They killed him और फिर उन्होंने एक नए राजे को helped him occupy the throne. Sayyid brothers now made the 18-year-old Muhammad Shah the emperor of India. So are you trying to understand कि Sayyid brothers कितने ज़्यादा strong है? उन्होंने emperor को ही मार दिया और फिर एक नए emperor को उन्होंने एक emperor बना दिया. So इसीलिए इनको king makers बोला जाता है. They helped many people become the kings. The Sayyid brothers now made the 18-year-old Muhammad Shah the emperor of India. The three successors of Farooq Siyar were mere puppets in the hand of the Sayyids. Thus, from 1713 until 1720, the Sayyid brothers wielded the administrative power of the state. इसमे मेरे ख्याल से बीच में वो जो मैंने starting में बताए थे दो kings, शायद राफिदुद्दौला and राफिदुद्दराजत, I guess these were the names. उनको भी फिर इन्होंने help किया था in becoming the king, और फिर शायद मोहम्मद शाह आए थे. So इसीलिए इनको king makers बोला जाता है. So from 1713 until 1720, जो real power थी, real administrative power थी, it was being exercised by the Sayyid brothers. The Sayyid brothers adopted the policy of religious tolerance. They abolished the jizya immediately after Farooq Siyar's accession to the throne. तो इन्होंने भी jizya को abolish कर दिया था. Similarly, इन्होंने pilgrim tax को भी abolish कर दिया था from a number of places. They won over to the side of Ajit Singh of Marwad, Jai Singh of Amber and many other Rajput princes by giving them high positions of influence in the administration. तो इनके भी जो relationships थे वो काफी ज्यादा अच्छे थे with the Rajput princes, और इनकी जो religious tolerance की policies भी they were there, जो कि पता चलता है when they abolished various taxes like jizya tax and the pilgrim tax. They made alliance with Churaman the Jat chieftain. In the later years of their administration, they reached an agreement with King Sahu by granting him the Swarajya of Shivaji and the right to collect the Chauth and Sir Deshmukhi of the six provinces of the Deccan. So they had good relations with the Marathas as well. The nobles were jealous of the growing power of the two brothers. अब क्योंकि सैयद ब्रदर्स बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए थे, उनका मन करता तो उन्होंने एम्परर को मार दिया, नए एम्परर को ले आए. तो जो बाकी नोबल्स हैं वो बहुत ज़्यादा जेलिस हो गए, और ऊपर से इनको क्योंकि सैयद ब्रदर्स ने एम्परर को ही मार दिया था, तो बहुत ज़्यादा लोगों को ये भी लगने लग गया था कि दे कैन नॉट बी ट्रस्टेड. जिन्होंने एम्परर को ही मार दिया, हाउ कैन वी ट्रस्ट देम? तो बहुत ज़्यादा हेट जो था वो सैयद ब्रदर्स के लिए स्टार्ट हो गया था. मोर ओवर द मर्डर ऑफ द एम्परर क्रिएटेड अ वेव ऑफ पब्लिक रिपल्शन. दे वर लुक्ड अपॉन एज ट्रेटर्स.
The anti-Sayyid nobles were supported by Emperor Muhammad Shah, who wanted to free himself from the control of the two brothers. अब क्योंकि सैयद ब्रदर्स ने फारूक सियार के बाद वो दो राजा और फिर मोहम्मद शाह को अपॉइंट किया था. अब ये जो मोहम्मद शाह, ही वॉन्टेड टू फ्री हिमसेल्फ, ही वॉन्टेड टू फ्रीली डू एवरीथिंग. ही डिड नॉट वॉन्ट टू बी अंडर द कंट्रोल ऑफ दीज टू ब्रदर्स. तो जो बाकी नोबल्स थे जो कि एंटी सैयद ब्रदर्स थे, वो किन के साथ मिल गए? मोहम्मद शाह के साथ. सो इन 1720 they succeeded in assassinating Hussein Ali Khan, the younger of the two brothers. Abdullah Khan tried to fight back but was defeated near Agra. So this way both these Sayyid brothers, they were killed. Thus ended the domination of the Mughal Empire by the Sayyid brothers, known in Indian history as kingmakers. So this was all about all these kings.